आज गोरमेश्वरी ठारे आमर जो इलेक्ट्रिक इंजिन आज प्रथम थर आसी आपण मैंने देखिपे बहुत खुशी दिन तो बहुत दिन पर आज स्वप्न साकार है आउ मो पाखे अच्छी देखु इलेक्ट्रिक इंजिन प्रथम आमर गोरमेश्वरी ठारे चलूला कोयला इंजिन कोयला पर आसला डीजेल इंजिन डीजेल पर पहुँची इलेक्ट्रिक इंजिन बहुत बहुत खुशी आम अंचलवासी जे गोटे डेवलपमेंट बोली आज जिनस आपण पाखे बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत अर्पण।